Hi everyone, this is a live trading I'm recording. So two trades I have taken, ACC and TCS. So first one of ACC, which where I have gone long, and TCS I have gone short. Okay, so I'll show you the entry points now, and then okay. So TCS I have purchased at 38 level simply because it was a rejection from my EMA line and the pivot point has it. Because pivot point, you know, it does not cross at one shot. So I had shorted 38. Very early short out which I had given in TCS. And I'll keep my stop loss with day high and target also. I'm not S1, which is approximately 20 points. But one thing, I'm not confident in TCS because I'm waiting. If the market falls, TCS will give me target, or else it is not going to give. So today I might be taking smaller target, and ACC I have taken over here. Here when it got rejection, first candle was a rejection. Okay, so I had entered over here itself. Once it got rejection from this hammer candle and the pivot has it. So I had entered directly over there. And the target is of 18, or whatever the yesterday high it had made, which is 23, approximately 18 points high. So it's today I might not get all my targets because of the market movements. Market is volatile. But I'll wait and see which one I can get my target, which one I have to exit. Personally, I'm planning to exit TCS. Okay, so I'm checking the Nifty IT movement has it. Well, and the relative L stock. So TCS, I'm not that confident in TCS, which is going to give me target till here. But I'll be trailing my stop loss. If it goes against, then I'll be exiting. Okay, so the prof, let's go to PNL. I told you now I'm not very much confident in this stock. I'll just do some more analysis in this, and I'll search out where is the resistance point. So if you can see over here, there is a range. This level is a range one basically. So I'm okay. Yeah, actually there is a, I have marked it previously also, which I had not seen. Okay. So I'm planning to exit TCS now. TCS. Yes, I'll be exiting TCS. Not that much confident in TCS anymore. And ACC is still going on. Let's see how far it is going to go up. Or it can make a double top pattern as well. One top had been made. Low has been made. So there are chances on both the sides. TCS. Let's see, I'm just watching the market. Market falls, it's good to hold. At the same time, if Nifty 50 is also falling and Nifty IT supporting, then it's good to go. Let me just drag this support point to your range. Let's go drag that much. Okay, sometimes it goes opposite as well. Jis stock mein lagta hai ki, you know, exit karna chahiye, jis stock ko hold karna chahiye, opposite ho jata hai ki jo sochte hum exit karna cha rahe hai wahi hame acha target de deta hai, and jis sochte ki hold karenge wo hame nahi deta. Okay, so PNL looks like something 2900 700 something just going. Okay, it is stuck. Okay, I'll update you on the other trades. What I did, why did I do that? If I trailed my stop loss or not? Everything I'll be updating. The current profit is 2980. So.
some sort of issue with this laptop. All right, guys. So Nifty IT has also fallen, which is resulting in TCS to fall as well. The same, because all the stocks are of Nifty IT stock. Nifty IT, the index जो भी है वो तो stocks का ही बना हुआ है, but हम लोग overall देखते हैं तो Nifty IT fall होता है तो उसका effect पड़ता है TCS पे भी. Okay, and let's go to charts now. Okay, so it has come in this range. I'm waiting. Let's see, support 127 pe hai. I guess SEC have to trade. Need to check ki pehle kahin resistance wagera kuch ho, isko pakdaya to nahi na gaya. Khair, hold karte hain, dekhte hain. Aise hi ACC का अच्छा movement आता है, आया था दो दिन से, बहुत अच्छा ACC movement आ रहा है. I'll show you. So you can see here 1860 was the low, one day, two day, three day, four day. Within 4 days it has gone. Not even 4 days. Sorry, I have to go with the daily time frame. लो बनाया है 1700 का. 1700 से ये 9 approximately 225 points से जा चुका within 3 days. So that's a big movement. Now it has been falling. Okay, just let me check Nifty. Okay, market is falling, so obviously it will have some impact on this as well. ACC is of Nifty commodity. Let me check Nifty commodity. The index, what is happening in this index? Nifty commodity is also falling. Okay, I'll trail my stop loss in ACC now. See how beautifully it is taking support from this CMA, which you are yet to know about it. And PCS is, yes, it is falling, but I'll update you. All right, guys, TCS jo hai support pe aa chuka hai, but ACC is still playing. So I might exit a break even if I'm not feeling comfortable with ACC or at some minimal loss. The thing is कि अगर comfortable नहीं feel कर रहे हो, मन नहीं कर रहा है trade hold करने का, तो कोई जबरदस्ती नहीं है, क्योंकि सारी चीजें हम consider कर देख रहे हैं, market fall हो रहा है तो maybe chances है इसमें fall आ सकता है. Correct. PNL देखते हैं एक बार. PNL is 2800, this 720. Okay. So ACC, I'll exit now. No point of holding this stock unnecessarily. I'll wait for this candle to get closed. Candle closing and then I'll exit. I'll expect that the way you are here, I'll measure the email line to support. Yeah, or upar ja raha. So, now that I'm planning to exit this, because I'll wait for this candle to close. क्लोज करेगा अपन देखेंगे एग्जिट करने के लिए. और ऊपर की तरफ यहाँ पे क्लोजिंग दिया, तो I'll wait for some more time. अगर हैमर बना देता तो और अच्छी बात है मेरे लिए. Alright guys, so मैंने अभी तक ACC को होल्ड किया हुआ था, ठीक है. In fact, ये 97 तक गया. मैं वेट की, मैं सोचा ठीक है नीचे जा ही रहा है तो स्टॉप लॉस तक वेट करेंगे, जो भी ये लेवल है उसके बाद हिट होता है तो वो भी सही है, रिवर्स लेता है तो वो भी सही है. रिवर्सल हो चुका है, मैं बस वेट कर रहा हूँ एक दो चीजों का. पहला चीज ये, दूसरा जो ये मेरा बीच का है उसके ऊपर क्लोजिंग दे दे या फिर इसके ऊपर तो सही होगा. चांसेस हैं कि ये एसीसी अपर मोमेंट दे सकता है. एंड एट द सेम टाइम टीसीएस ने ये लेवल ब्रेक किया हुआ जो पिवट का है, तो वो ब्रेक कर चुका है टीसीएस.
Now let's go to अच्छा खासा ओके मेरा टारगेट भी हिट हो चुका है सो गिव मी सम टाइम टू बुक माय टारगेट आईसीसी सॉरी टीसीएस में हो चुका है टारगेट हिट ऑलराइट गाइस सो एसीसी भी ऊपर की तरफ मूवमेंट दे रहा है टीसीएस अभी तक टारगेट एक्चुअली हिट नहीं हुआ मैं 22 तक ही आया हुआ अभी थोड़ा और वेट करेंगे एंड लेट्स कीप इट एट 18 चार पॉइंट और नीचे तक देखते हैं उसके बाद मार्केट में फॉल अच्छा खासा आया है निफ्टी आईटी भी गिरा हुआ है तो चांसेस हैं इसके कि और ज्यादा गिरेगा बट अपने को लालची नहीं होना है एंड एसीसी में एसीसी के लिए कॉल लेना पड़ेगा कि क्या करना है हमें ठीक है एज इन क्या करना है एग्जिट करना है या होल्ड करना है ठीक है क्योंकि फालतू का देख रहा है मार्केट नीचे की तरफ मूवमेंट दे रहा है दिए चुका है ना सो उसी के अकॉर्डिंग हमें एक्ट करना पड़ेगा अपने मन मर्जी से नहीं एक्ट करना पड़ेगा ओके ठीक है 18 पे डालते हैं 18 पे डाला हूँ देखता हूँ रिवर्सल होता है तो ट्रेड करेंगे प्रॉफिट्स को ऊपर की तरफ जा रहा है विल वेट फॉर दिस कैंडल टू क्लोज वंस अगेन कि किधर क्लोजिंग देता है क्या करता है क्या नहीं करता है एसीसी तो ऊपर की तरफ निकल रहा है ठीक है अपने को सही प्रॉफिट की तरफ एक बार देखते हैं तो 6800 के आसपास मूविंग है 77,000 अरे पूरी बॉडी एक्चुअली बहुत पेन कर रही है बिकॉज़ ऑफ जिम देखो सो एसीसी हैव टू बी टेकन सम कॉल फॉर एसीसी खैर आई विल सी दैट एसीसी में करना क्या टीसीएस में भी लेना पड़ेगा कॉल बिकॉज़ TCS is almost near to my target and it has been moving upside, right? So, इसलिए call लेना पड़ेगा क्योंकि कहीं ना कहीं इसको ये level जब break किया तो इसको resistance मिल रहा होगा या फिर कुछ तो reason होगा तभी ये नहीं आ रहा है target पे तो TCS की ये रीजन सिंपल सा ही मुझे बस दिख रहा है यहाँ पे वही है कि नीचे की तरफ आ नहीं रहा तो मे बी प्रॉफिट बुकिंग चल रही होगी या फिर कुछ चल रहा होगा बहुत सारे रीजन हो सकते हैं एंड ACC waiting for this candle closing above this chalo dekhte hain kya hota hai theek hai zyada kuch khas targets pas nahi mil raha lekin acc mein kya acc mein acc 690 rakho acc has waiting for this candle to close और 10 सेकंड बचा होगा निफ्टी आईटी चेक कर लेते हैं निफ्टी आईटी हैज आल्सो बीन मूविंग अपसाइड नाउ 21 ओके विल होल्ड दिस नाउ शुड आई होल्ड इट और नॉट आगे 2 रुपए की बात है यहाँ से 2-3 रुपए की बात है ठीक है देखते हैं क्या करना है इसे ऑलराइट तो मैंने अपना स्टॉप लॉस प्लेस किया हुआ है सॉरी टारगेट प्लेस कर दिया है 21 पे बट रीजन बताता हूँ क्यों मार्केट ने रिवर्सल मारा है अभी ठीक है निफ्टी आईटी भी ऊपर की तरफ जा रहा है मे भी थोड़ा सा पुल बैक होगा उसके बाद नीचे रहेगा But safely, I'm booking the profits without taking any
एक्स्ट्रा काइंड ऑफ रिस्क जो कि जरूरत नहीं है लेने की अभी, ठीक है, मे बी 21 हिट होने के बाद आ सकता है मेरा टारगेट के पास, फिर भी चलता है अपना। ठीक है, इसकी क्लोजिंग तो आ चुकी है, एक्सपेक्ट करेंगे इसको भी ऊपर जाने में, देखते हैं क्या होता है। सो टीसीएस में मेरा थोड़ा सा क्वांटिटी एक्चुअली एग्जिट हुआ 21 पे, ठीक है, 13 3121 पे थोड़ा सा क्वांटिटी एग्जिट हुआ, पूरा नहीं हुआ, यू कैन सी 380 के आसपास के कुछ क्वांटिटी था तो डिक्रीज हो गया। टीसीएस से अभी बड़ा सा मूवमेंट दिया एंड बड़ा सा मूवमेंट, एंगल्फिंग कैंडल बनाया, ठीक है बनाया तो बनाया, क्या ही करना है। सो ऐसे टाइम पे रिलैक्स रहना है, वंडर नहीं करना है, क्योंकि रीजन है हमारे पास ये सब होल्ड करने के लिए, ठीक है। एट द सेम टाइम एसीसी में हम स्टिल डाउटफुल कि होल्ड करें या नहीं करें करके। सो जिसमें आप डाउटफुल हो यू हैव टू एग्जिट इन दैट। So I'm doubtful in this ACC now. I'm finally exiting. देखते हैं, थोड़ा वेट कर लेते हैं। Okay, wait for some more time. Let's see. ऊपर I have to trail my stop loss or modify my target. Market has been moving upside. Nifty IT is also down actually. ठीक है, we'll see what happens. Chances तो हैं कि 21 तक आना चाहिए, but नहीं आता है तो we have our option to trailing my stop loss or modifying the target. We'll wait till the time I'm not satisfied with the my decision. अगर मैं satisfied हो जाता हूँ कि हाँ ये करना चाहिए भी तो कर लेंगे. ACC. This one has to be exited now at 18. Okay, both are ready. Oh, I'm still holding this. ACC had made a high of 1917 and after that it made a, it came down. I'm still holding it. And TCS also has gone up from here, it got rejection and it has moved upside. I'm still holding this two stocks again. Selling kya hu and from not a profit, it is in PNL is a minus. See. So somewhere 245, 280 is going on. I'll wait. I'm confident with ACC that it can achieve the target of 23, which is approximately 18 points. And TCS, the whole market is down actually. At the same point, Nifty IT is not that down, and TCS is just, you know, 0.15% down here, which is 4 rupees around. So wait, karte hain, dekhte hain kya hota hai. So in this situation from jahan pe profit actually let's say ki main book karta profit isme jahan pe 21 pe hi matlab jab main wait kar raha tha usi time main exit kar leta 21 pe to I would have made approximately 17 points isme TCS mein aata jo ki mujhe deta 6500 6800 ke aas pass and ye deta 6000 so from 12000 I could have booked it theek hai 12,000, 11,000, 12,000 I could have booked it, but ठीक है, मैंने book नहीं किया क्योंकि एक specific target था and वो hit नहीं हुआ, इस वजह से modify जब तक किया तब तक reverse हो चुका था. That's the market, still it goes like this. ऐसा जरूरी नहीं है कि जो तुम सोचोगे जो तुम्हारा target है वो हमेशा hit हो जाएगा, नहीं होगा. Okay, so next I'll be updating once I exit the trade.
whether it is in profit or loss, that does not matter. TCS में बस एक चीज ध्यान में रखना है, क्योंकि यहाँ पे इसने बनाया है डबल बॉटम पैटर्न, ब्रेकआउट का लेवल है ये लेवल, ठीक है, जो कि मेरा स्टॉप लॉस का भी है। अगर वो ब्रेकआउट नहीं देता है तो नीचे की तरफ रिजेक्शन मिल सकता है, वो चीज मैं देखूंगा और अपडेट करूंगा। Just a quick update, the trades have been going good, it has turned in my favor. देखा जाए तो ACC ऊपर चला गया है, यहाँ पे TCS नीचे आ गया। TCS में ना अभी 25 पे, 31-25 पे किसी ने 2000 का एक ऑर्डर डाला हुआ, जिसकी वजह से वो ब्रेक नहीं कर रहा। ब्रेक करेगा थोड़ा सा टाइम लगेगा, जब तक वो ब्रेक नहीं करेगा ना तब तक वो नीचे नहीं आएगा। प्रॉफिट 5000 फ्रॉम 7000 टू 0 टू this level, it has come up. Okay. All right, so TCS ने target hit कर दिया है and 21 पे ही exit हुआ। मैं modify कर रहा था but by the time modify हुआ वो चला गया था। Anyway, that's not a problem, क्योंकि दो चीजों की खुशी है कि मैंने patience रखा, सारी चीजें देखी, chill रहा, कोई tension लेने वाला था नहीं कि अब क्या करूंगा ये वो, वो सब करने की जरूरत थी नहीं, क्योंकि मुझे मालूम था कि या तो स्टॉप लॉस हिट होगा जब यहाँ से ही क्रॉस करेगा, इसको रेजिस्टेंस मिलेगा इस लेवल पे, नीचे आएगा, यहाँ पे फंसेगा थोड़ा टाइम, लेकिन फंसा नहीं, नीचे आते गया एंड यहाँ पे देखोगे तो ये सपोर्ट जो था यहाँ से इसने लिया एंड ऊपर बाउंस बैक किया। तो TCS हमारा हो गया कम्प्लीट एंड नाउ ACC भी अच्छा चल रहा है, धीरे स्लो चल रहा है, लेकिन बस वही है, क्योंकि अगर नोटिस करोगे तो ये यहाँ का जो लेवल है ना पूरा, दिस कंप्लीट लेवल, वन मिनट, ये लेवल एक एक्चुअली रेंज बन चुका है। अब इस रेंज का ब्रेकआउट, एक बार ब्रेकआउट दिया, दो बार दिया, तीन बार भी दिया है ना, ये क्लोज नहीं किया है कैंडल, सो मुझे वेट करना है इधर कैंडल के क्लोज होने का, तभी नहीं तो एग्जिट कर लो चुपचाप, जो आ गया है खत्म करके एग्जिट कर लो। लेकिन देखते हैं क्या करेंगे क्या नहीं करेंगे, वो सारी चीजें प्लान हुई है, ठीक है, अकॉर्डिंगली हम मॉडिफाई करेंगे टारगेट अपना। तो ये जो प्रॉफिट दिख रहा है अभी वो एक्चुअली गलत है, रिफ्रेश करना पड़ेगा। सो प्रॉफिट 8300 समथिंग इट इज गोइंग, और वेट करेंगे थोड़ा और उसके बाद देखते हैं ACC अगर टारगेट के आसपास आता है नहीं आता है क्या होता है। So, all right, guys, so I've taken one more entry. Voltas. Okay. So, iska yahan pe agar yaad hoga to maine bola tha, kal maine pre analysis diya hua tha, ye level ek range tha, yahan se isko reversal mila. Ek do teen bahut acche reversal mile, fir maine yahan pe entry li. Wapas se ye range hai, yahan pe range hai, matlab pehle dikha hota hu main tumhe. Aap logo ko dikha, yahan pe dekho aake ek bar phasa hua tha 11.5 se leke कुछ हमारा एक घंटे तक फंसा हुआ था यहाँ पर अप्रोक्सीमेटली। वापस आज भी वही हुआ, यहाँ पे आके जब नीचे गिर रहा था तो इसको सपोर्ट मिला, जब ऊपर जा रहा है ये रेंज में फंस गया है, ठीक है। ACC का भी ये रेंज है, जब तक ये मैंने ड्रॉ किया वो ये ब्रेक नहीं करेगा तब तक कुछ नहीं होगा। इसने एक्चुअली ब्रेक कर दिया है, क्लोजिंग भी दे दिया है, अब वेट करना है कि ये लेवल जो हाई बनाया है उसको एक बार क्रॉस कर ले तब बेहतर होगा। एंड प्रॉफिट इज 10,000 ग्रोइंग। ओके, सो आई अपडेट यू ऑन द स्टेटस ऑफ दिस ट्रेड। एक चीज और वोल्टास के लिए मैं बता रहा हूँ, जब ये 999 के आसपास पहुंचेगा या फिर इस लेवल पे भी, आई विल बी केयरफुल बिकॉज ये मैं लाइन से इसको सपोर्ट मिल सकता है, सॉरी रेजिस्टेंस मिल सकता है, तो आप टू बी केयरफुल इन दैट। एंड इस लेवल पे भी ACC ने ब्रेकआउट दिया है, अब वेट करना है कि ये कैंडल जो है क्लोज करे, क्लोज करेगा तब हमारे लिए बेनिफिशियल है, ठीक है। एंड प्रॉफिट इज 12,000 प्लस गोइंग ऑन। Just a quick update, Voltas जो है यहाँ से जो इस लाइन से सपोर्ट ले रहा है,
टू गो अप इट हैज टू क्लोज अबव दिस व्हिच इज अप्रोक्सीमेटली 996.5 के ऊपर क्लोजिंग है तो बेहतर होगा. एंड एसीसी इसने ब्रेकआउट तो दिया बट ये हैमर कैंडल बना है. ठीक है, सो आई विल बी क्लोजली लुकिंग कि कुछ गड़बड़ ना हो, एज इन मार्केट ढंग से चलता जाए. तो 2-3 मिनट और है, इसे क्लोजिंग का वेट करेंगे, चांसेस देखते हैं क्या होता है. एंड एसीसी आई एम बिट डाउटफुल दैट आई एम गोइंग टू होल्ड दिस एनी मोर, दैट्स व्हाट आई एम थिंकिंग. सो आई माइट एग्जिट एसीसी अगेन. इट हैज टेकन सम रेजिस्टेंस फ्रॉम 999, सो आई थिंक आई नीड टू मॉडिफाई that target because it has taken good resistance from your wait for this candle to close and then I'll make up a decision. All right guys, so ACC ko maine trail kiya tha and mera stop set ho gaya 13 pe jab ye niche ki taraf aane laga. So it ho gaya, maine rakha tha kyunki ye ek level bana raha tha is level se tak. So niche ki taraf aa raha tha. So it ho ke wo fir upar ki taraf ja raha hai, yahan se support le gaya, that is fine. Now talking about Olta's, it has currently यहाँ से support ले रहा है, बार बार ले रहा है, देखते हैं क्या होता है. Olta's में 99 का जो मेरा पहला actually target था वो तो hit हो चुका है. Okay. So 99 का target था वो hit हो चुका है, देखते हैं थोड़ा देर और wait करेंगे. ये बार बार अगर support लेने लग रहा है, so this one also have to be exited because बार बार support ले रहा है, एक बार लेता है समझ में आता है, बार बार ले रहा है. So there from there we have to think of exit. ACC का trail होने के बाद it have moved up bit. ठीक है, कोई नहीं. हाँ देखो, यहाँ से इसने सपोर्ट लिया है, ऊपर की तरफ जा रहा है. That's still fine. Nothing to worry. Even if it goes and hit my target, I'll be happy कि at least my analysis was good enough and it has gone. Now अभी इसको ऊपर जाने के लिए ना, जैसे कि ये रेंज अब वापस से ब्रेक करना पड़ेगा, तभी कुछ होगा. And at the same time, Voltas has taken resistance from that level. ले लिया resistance. खैर देखते हैं, होल्ड करें, देखते हैं इसको क्या करना है अभी. I'll update you whether I have holded this stock or exited. All right guys, so I have booked all the profits. I'll explain you few things, where I had entered, when did I trade. So if you remember when I was telling you that okay, it's second. So yahan se isko rejection mila, niche I was still holding it. And here also I was holding at that point of time. I was waiting कि इसको break करेगा, but ये break नहीं किया. जब नीचे आने लगा, then at 995 I had trailed and there I exited. This is a very important level. I know this level will never cross, like obviously it will cross, but cross करते वक्त बहुत रुकेगा. तो यहाँ पे मैंने book नहीं किया, मैं wait कर रहा था इस level तक आने के लिए, but आया नहीं. So I had to trail my stop loss. ठीक है, then ACC I had re-entered that trade but I exited by just taking like एक रुपये का loss में, one point के loss में I went out of the trade because I was not feeling that comfortable with that trade कि हाँ hold करना है नहीं करना. तो whenever you don't feel comfortable just exit. One more trade I had taken is in Bank Nifty. Okay Bank Nifty, wow. 700 volts initial target 7. Okay, no, I was planning first, my first target of Bank Nifty futures was 700, which was achieved after my, once my target was achieved anyway. So aaj basically trailing was stop loss zyada mere. Theek hai, to yahan pe maine enter kiya tha first thing ki Bank Nifty mein maine trade kyun kiya एंड जहाँ पे किया उसका रीजन क्या था. तो ये जो एक लेवल था यहाँ पे, इसको हर जगह से इसको रेजिस्टेंस मिल रहा था. इट वाज बेसिकली
थिंकिंग बेसिस ऑफ ट्रेड यहाँ पे जब आया, ऊपर गया फिर से इस लेवल पे, ये लेवल एक इम्पोर्टेंट, ये रेंज बन गया था जो इम्पोर्टेंट था, ठीक है. एंड 33,400 इज अ वेरी इम्पोर्टेंट लेवल फॉर दिस. इफ इट इज गोइंग टू ब्रेक देन ओनली इट इज गोइंग टू गो डाउन. आज भी देखोगे तो ये लेवल ब्रेक नहीं कर पाया, टच किया ऊपर चला गया. सिमिलरली जब यहाँ पे ऊपर गया फिर से नीचे आया, ठीक है, यहाँ से सपोर्ट लिया फिर से ऊपर गया. अगेन सेम थिंग वॉज हैपनिंग. सो यहाँ पे मैंने इसका ट्रेड लिया अराउंड, जब ये रिजेक्शन मिला इसको, ठीक है, तो यहाँ पे 33,540 के आसपास मैंने ट्रेड लिया. एंड 630 का मैंने पहला टारगेट रखा था, एंड पहले टारगेट में ही मैंने बुक कर लिया, ठीक है. उसका दूसरा टारगेट मैं वेट नहीं किया कि दूसरा टारगेट मैं लूँ या नहीं लूँ, क्योंकि फर्स्ट टारगेट आई हैड ओवर हियर एंड आई बुक्ड इट. सो 1:4 आई गॉट इन दिस. ACC, how much I got? ACC I had exited at 13. Somewhere, my stop loss was here. Just biggest stop loss actually, जो break नहीं हुआ था ऐसे भी stop loss. So इसमें भी मेरे को कुछ 9 points मिले. TCS देखते हैं. TCS में हमें अच्छा एंट्री मिला, 1:5 का मिला. एंड देन आई गॉट वोल्टास में मुझे एक्चुअली बहुत एक ही पॉइंट मिला, बट द इंटरेस्टिंग थिंग वाज कि जो ये लेवल तक आया था उसमें 1:4 के आसपास मैंने लिया. 1:4 से एक्चुअली ज्यादा ही था, 1:4.5 था, 1 इतना तक आया था. 1:4 के, क्योंकि स्टॉप लॉस का बहुत छोटा मैंने रखा था 1.70. मैं स्टिल यहाँ पे एग्जिट कर सकते थे, बट आई वाज होपिंग कि ये लेवल क्रॉस करके यहाँ तक यहाँ पे आएगा, बट नहीं आया. दैट्स मार्केट, यू कैंट रियली डू एनीथिंग अगर स्टॉप लॉस या फिर मार्केट तुम्हारे ट्रेड. अभी एनालाइज करने के बाद हम एक्सपेक्ट करते हैं कि हाँ मार्केट, क्योंकि सारे लेवल्स को मैंने हमने देखा तो अच्छे से जाएगा. Until unless there is no news, तो अच्छे से जाना चाहिए करके हम इसी वजह से हम लोग करते हैं, करेक्ट. So let me share the PNL now. I was trading in my phone, so मैं कुछ अपडेट नहीं कर रहा था, because जब भी मैं बैंक निफ्टी का ट्रेड लेता हूँ, everyone knows bank nifty and all. मूवमेंट बहुत फास्ट होता है, तो यू हैव टू बी केयरफुल. इस वजह से मैंने कोई वहां पे दिया नहीं. सो इट इज 24,233. ये जो 1,000 का लॉस दिख रहा है, दिस वाज फॉर डिक्रीजिंग द मार्जिन. सो मैंने जो 15,000 यहाँ पे बनाया है बैंक निफ्टी फ्यूचर्स में, इसकी यहाँ पे मार्जिन कम होने की कम होना चाहिए था, इस वजह से मैंने लिया. So I had got around 175 quantity. So 175 quantity मैंने यहाँ पे short किया हुआ था, sorry buy किया हुआ था P. ठीक है, इसी चलते मैं इसको buy कर पाया. अगर नीचे गिरता तो ये ऊपर थोड़ा जाता तो ये मेरे को profit में रहता, तो approximately ऐसा manageable होता है. And ये चीजें इसलिए करते हैं कि यहाँ पे जब let's see कि market fall हो गया, sudden से fall होता है market, तो जब P मैंने लिया है ये 18 रुपीज का, 1000 पॉइंट से गिर गया, मैंने 175 क्वांटिटी लिया हुआ है, ठीक है. मैंने कोई स्टॉक इधर, क्या होगा कि जब मार्केट कभी कभी क्या होता है, ब्रोकर जो है वो एग्जिट नहीं कर पाते हैं स्क्वायर ऑफ 1,75,000 का लॉस हो गया. 175,000 पॉइंट सडन से फॉल आते जाएगा, 5 मिनट में गिर गया. तो ये जो 18 है, 18 से ये भी तो मूव करके जाएगा ना, एटलीस्ट जब 1000 पॉइंट का फॉल आ रहा है तो मे बी 18 से जा सकता है तुम्हारा 500-600 तक जा सकता है. तो जब यहाँ पे 500-600 तक जाएगा तो इसमें से भी जो प्रॉफिट होगा तो वो एवरेज बेसिकली हो जाता है, एंड इस वजह से हमें मार्जिन मिलता है. ऐसा ये हेजिंग नहीं है भाई, ये हेज नहीं कर रहे, ये हम लोग बेसिकली मार्जिन कम पे करने के लिए हम लोग कर रहे हैं. सर हेजिंग इज अ डिफरेंट कॉन्सेप्ट एंड दिस इज जस्ट टू डिक्रीज द मार्जिन, ठीक है. सो या दैट्स ऑल. सो या ऑब्वियसली द इन्वेस्टमेंट वाज 2,17,000 का इन्वेस्टमेंट था, एंड अप्रोक्सीमेटली 10% वी मेड ऑन इक्विटी एंड फ्यूचर्स बाय ट्रेडिंग बोथ, ठीक है. तो इसमें ये चीजें समझ में आएगी ये लाइव ट्रेड से कि
पेशेंस कैसे रखना है जब ट्रेड नहीं समझ जा रहा है, ट्रेल कैसे करना है, स्टॉप लॉस कब ट्रेल करने की जरूरत है, ठीक है, मोस्ट ऑफ द टाइम क्या करते हैं। मैं यहाँ पे कर सकता था नहीं क्या, क्योंकि मैं एक्सपेक्ट कर रहा था मार्केट को ऊपर की तरफ मूव करने के लिए, बट किया नहीं क्योंकि मार्केट ऑलरेडी डाउन था, इस वजह से किया नहीं, बट दैट्स फाइन, ठीक है। TCS ने अच्छा टारगेट दिया, सो ऑल वी नीड इज वन गुड ट्रेड। सो आउट ऑफ दीज फोर ट्रेड्स इफ यू विल सी, जितने एक TCS हमारा अच्छा गया, वोल्टास अच्छा जा सकता था, अगर मैं एग्जिट कर लेता तो 1001 पे मैं एग्जिट करता तो आई कुड हैव गॉट 7000 प्रॉफिट, बट दैट्स नॉट अ की क्यों नहीं किया एग्जिट एंड ऑल, ठीक है। एंड ACC इफ यू रिमेंबर आई हैड टोल्ड कि वो टारगेट हिट कर सकता है, आई हैव कौन कि वो हिट कर सकता है, तो ACC ने एक्चुअली टारगेट हिट किया हमारा, जो 1000 मैंने 1923 का किया हुआ था टारगेट, वो हमारा हिट किया है यहां तक इफ यू सी। एंड मैं बोला था पहले ही स्टार्टिंग में ही कि ये जो कल प्रीवियस डे का हाई बनाया है उसका वो सब रेजिस्टेंस लेगा, हिट किया मैंने एग्जिट जब किया तो उसके बाद गया ऊपर, ठीक है। तो दैट डज नॉट मैटर कि एग्जिट करने के बाद टारगेट हिट हो गया तो वापस से क्या करे करते, बस प्लानिंग टू री एंटर द ट्रेड, बट फिर इट वाजंट दैट ग्रेट आइडिया टू री एंटर द ट्रेड बिकॉज कुछ ढंग का मिल नहीं रहा था, बट फिर मैंने छोड़ दिया, जो ट्रेड चला गया आई हैव एग्जिटेड, लेट इट बी, look for another opportunity or yeah, if you are done with the trade, that's all fine, okay. So I hope you learn the patience, kaise rakhna rehta hai jab trade, jab 7000 ke profit se jab negative mein chala gaya tab bhi maine patience rakha, jab 7000 se sorry 0 se wapas se 10000 mein aaya, 16000 tak bhi gaya tha profit, fir uske wapas se 10, so opportunity aate rahenge, ट्रेड्स आते रहेंगे, यू हैव टू बी केयरफुल। एंड देखो ये मार्केट ना बेसिकली ये रेंज में है, बैंक निफ्टी एक्चुअली यहाँ से ये लेवल का रेंज है, ये लेवल पे आएगा शॉर्ट कर सकते हैं, वापस से यहाँ पे हम जा सकते हैं, बट उस टाइम पे भी तुम्हारा फोकस यहाँ होना चाहिए। इससे चलते जब मैं बैंक निफ्टी का बेसिकली जब ट्रेडिंग करता हूँ तो आई बी फोकसिंग ऑन द ट्रेड ओनली, बिकॉज इक्विटी की ट्रेड्स में क्या होता है कि मूवमेंट स्लो आता है एंड दैट्स हाउ इट इज गोइंग टू हेल्प यू, बट इन बैंक निफ्टी देयर विल बी वर्स्ट मूवमेंट, सो इट इज नॉट गोइंग टू हैपन लाइक दैट, सो यू हैव टू बी केयरफुल विद ऑल द ट्रेड्स इफ यू आर, यू कैन बी चिल्ड आउट इन इक्विटी, बट बैंक निफ्टी की ट्रेड्स में हमेशा सारे पॉइंट्स देखना होता है, क्यों जा रहा है ऊपर एंड एवरीथिंग, यू हैव टू वॉच इट, देन ओनली इट इज गोइंग टू मेक सेंस एंड देन ओनली इट इज गोइंग टू रिवॉर्ड यू। You have to follow the process. Money is just by the product. If you be patient enough, कि हाँ ढंग से trade कर रहे हो psychology से, these all are the materials and the ये सब mix up करके money जो profit होता है वो by product है. So till now 3 days, yesterday also I had made around 25,000. Day before yesterday the same amount of money it was there. So Thursday I'm not going to trade. Okay, मैं हर दिन trade नहीं करूँगा. Profit आ जाने के बाद अल्टीमेटली किसी ने निकल गलत ट्रेड हो जाता है तो कल मैं ट्रेड नहीं करना चाहूंगा, फ्राइडे को फिर से स्टार्ट करूंगा। ओके, थैंक यू सो मच फॉर वॉचिंग दिस।